हेलो गाइस, मैं हूं आलम। आप देख रहे हैं ऐप टॉप। गाइस मेरे पास अभी आ चुका है जो रियलमी का ब्रांड न्यू स्मार्टफोन रियलमी 6 जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से बाई किया था, जो कि आपको इंडियन रिटेल यूनिट का अनबॉक्सिंग देखने को मिलेगा। तो दोस्तों चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैंने एक जो स्नाइपर लिया हो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे जो बिल देखने को मिलता है, और दोस्तों यहाँ पे और एक पैकेट की तरह जो रियलमी 6 का पैकेट आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसको भी ओपन करते हैं और देखते हैं बॉक्स कैसा होने वाला है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो है रियलमी 6 का बॉक्स, यहाँ पे आप देख सकते हो 6 रियलमी यहाँ पे नंबर 1 क्वाड ब्रांड स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे बैक साइड में जाते तो कुछ हाईलाइट फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों थोड़ा नीचे में जाते तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि मेरे पास व्हाइट कलर है जो रियलमी 6 आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे बड़ी बात जो है मेड इन इंडिया आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं रियलमी 6 का बॉक्स को और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे बॉक्स को बहुत ही टाइट है। दोस्तों यहाँ पे बॉक्स ओपन करने के बाद दोस्तों सबसे पहले क्या मिलता है देख लेते हैं वो। तो दोस्तों यहाँ पे और एक बॉक्स देखने को मिलेगा। इसके अंदर सबसे पहले आपको कुछ मैनुअल गाइड बुक देखने को मिलेगा और एक बैक केस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी बढ़िया सा बैक केस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और उसके साथ सिम रिजेक्टर पिन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यह हमारा स्मार्टफोन आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया सा। इसको अभी मैं साइड में रखता हूँ और उसके अंदर क्या क्या दिखता है। दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप सी केबल देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़। यहाँ पे आपको रियलमी की तरफ से टाइप सी केबल भी देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ दोस्तों यहाँ पे आपको 30 वाट का फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाएगा, जो कि आउट ऑफ बॉक्स आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों आप चलते हैं स्मार्टफोन की तरफ, देखते हैं इसका डिज़ाइन कैसा है, लुक कैसा है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो इसका जो डिजाइन बहुत ही बढ़िया सा डिजाइन देखने को मिलेगा। बैक साइड की तरफ आपको पॉलीकार्बोनेट बॉडी देखने को मिलेगा। पॉलीकार्बोनेट बॉडी होने के बाद भी इसका जो डिजाइन होने वाला है बहुत ही बेटर आपको जो डिजाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो डिजाइन बहुत ही बेटर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आप चलते हैं स्मार्टफोन को बूट करते हैं और इसका कुछ ओवरव्यू मैं आपको उसी टाइम दे देते हैं। यहाँ पे मैंने स्मार्टफोन को बूट कर रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे की तरफ जाते तो 3.5 में हेडफोन जैक देखने को मिलेगा। और उसके साथ सेकेंडरी माइक्रोफोन भी आपको देखने को मिलेगा, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा और एक स्पीकर देखने को मिलेगा। राइट साइड की तरफ जाते तो पावर बटन के ऊपर आपको यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ जाते तो कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे लेफ्ट साइड में जाते तो वॉल्यूम अप डाउन बटन देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों यहाँ पे सिम स्लॉट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जो सिम स्लॉट देखने को मिलेगा, जो कि डेडिकेटेड सिम स्लॉट का सपोर्ट देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज भी कर सकते हो सेम टाइम के अंदर। और दोस्तों यहाँ पे अबाउट फोन में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपको यहाँ पे जो रियलमी का रियूआई भी देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया एंड्रॉइड 10 के साथ ये स्मार्टफोन आने वाला है, जो कि और भी बहुत ही बढ़िया सा आपको यहाँ पे चीज़ देखने को मिल जाएगा, तो जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और दोस्तों इसका जो वीडियो क्वालिटी के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे जो देखने को मिलेगा 6x5 इंच फुल HD प्लस IPS डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि आपको एक छोटा सा नॉच के साथ आने वाला है, 5 वोल्ट नॉच के साथ, जो इसका जो वीडियो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया सा होने वाला है। और दोस्तों ये आपको यहाँ पे कॉर्निंग ग्लास का 3 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। और उसके साथ 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले रेशियो देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही बढ़िया सा 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले का रेशियो भी देखने को मिल जाएगा। और इसके अंदर जो प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा हीलियो मीडियाटेक का G90T प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि गेमिंग के लिए बहुत ही बेटर प्रोसेसर होने वाला है। अगर अपने यहाँ पे PUBG गेम, कॉल ऑफ ड्यूटी कोई भी गेम खेलना चाहते हो तो बहुत ही आसान तरीका से खेल सकते हो। ऐसे भी दोस्तों मेरे चैनल के ऊपर इसका जो 1 आवर्स तक PUBG टेस्ट आ रहा है, इसीलिए आप भी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले आपको मेरे चैनल के ऊपर जो 1 आवर्स तक PUBG टेस्ट का रिव्यू भी देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली यूज के लिए तो कोई भी दिक्कत नहीं है। और दोस्तों इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है ना दोस्तों, इसको अभी मैं देखते हैं तो देख सकते हो ये फिंगरप्रिंट सेंसर आपको बहुत ही बढ़िया सा देखने को मिल गया। यहाँ पे मैंने टैप
कर रहे हो देख सकते हो बहुत ही फास्ट आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसका जो फेस अनलॉक है ना दोस्तों, इसको भी देख लेते हैं कैसा इसका फेस अनलॉक आपको देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो फेस अनलॉक भी आपको यहाँ पे जो बहुत ही बढ़िया सा देखने को मिलेगा। यहाँ पे टैप करो देख सकते हो तुरंत ओपन हो गया, जो कि बहुत ही बढ़िया से। यहाँ पे आप देख सकते हो टैप करने के बाद एक रिंग लाइट की तरह दिखाई दे रही है यहाँ पे जो कैमरा की तरफ, जो कि बहुत ही बढ़िया सा फेस अनलॉक भी देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको डार्क मोड भी देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे डार्क मोड भी देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों कैमरा में आप यहाँ पे देख सकते हो जो कैमरा का मैं कुछ फोटो सिंपल दिखा देता हूँ डायरेक्टली, आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ कैमरा का पिक्चर क्वालिटी। और पिक्चर क्वालिटी देखने के बाद आप मुझे कमेंट करिए इसका पिक्चर क्वालिटी आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा जो 64 मेगापिक्सल का कैमरा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों ये था Realme 6 का अनबॉक्सिंग जो कि इंडियन रिटेल यूनिट का। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करना, कमेंट करना और उसके साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड, टेक केयर फ्रेंड।